हेलो अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल। एंड रीजनली वन थिंग दैट विल कंटिन्यू द सेम चैप्टर दैट इज लीनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल। सो एज वी कंप्लीटेड द लास्ट एक्सरसाइज दैट इज एक्सरसाइज 2.1। ओके, नाउ एक्सरसाइज 2.2 कंटेन्स वर्ड्स प्रॉब्लम। ओके, so that we will take at the last. Okay, now on today we will continue our next exercise, that is exercise 2.3. okay, our chapter name is linear equation in one variable. Now on proceeding on the exercise, that is exercise 2.3. Now listen here, very much important, that is this exercise depends on the same thing, that is the transpose method, or in order to find the value of the variable by transpose method or by interchanging the term from LHS to RHS and from RHS to LHS. Okay, so proceeding on the first question. Okay, now listen here, I am directly going to the exercise without explaining the example, because it is very easy and all of you are familiar with it. Okay, so the first question is 3x is equals to 2x plus 18. Now listen here, students, very much important that while watching this video, okay, try to note down whatever maybe the solution of the exercise 2.3 in your notebook, in your CW, understand or not. Okay, now 3x is equals to 2x plus 18. Okay, now here, as I explained you, that here I want to find the value of x. Okay, so the first step, that is transpose or changing sides. Okay, now very much important, listen here, when you are solving these type of the question and then you have to do the transpose, try to take all the variable term on one side, okay, and the known number on the other side, understand or not. Okay, so the first step, transpose. Now as soon as here 3x, that is also contain a variable term, and here it is also a variable term, that means what, we have to transpose 2x from RHS to LHS. So transpose 2x from RHS to LHS. That means what, from RHS to LHS. Okay. Now listen here, as I explained you, that whatever may be the number or whatever may be the thing that is doing transpose, or कोई भी number या कोई भी term है, आप उसको transpose करते हो, तो उसकी sign change हो जाएगी. अब यहाँ देखो 2x जो है, वो plus है. अगर 2x को मैं यहाँ से उठा कर इस तरफ लाऊंगा, तो क्या हो जाएगा? Minus हो जाएगा. That is what, 3x minus 2x is equal to how much? 18. Okay, now very much important. Okay, when there is the subtraction between these type of the terms, you have to only subtract the coefficient of the variables. That means what, here what is coefficient 3 and here which is coefficient, that is 2. Okay, so you have to do the subtraction, that is 3 minus 2, that is equal to how much? That is equal to obviously 1. So you can write it as 1x, or you can write it as also x. So x is equal to what's remaining on the RHS side, that is nothing, that is 18. So this is the matter, that is the first part and the easiest matter in order to find the value of the variable. Understand or not? Okay. Now proceeding to the next question, that is our second question. Okay. Second question, okay, that is 5t minus 3 is equal to 3t minus 5. Okay? Now just see the question. Listen here, whatever may be the thing or whatever may be the question given to you in the maths, first of all understand the question. Okay? How you can do the first step, or what will be your first step? Okay, now further in our next question, I will not write each and every time that is transpose and transpose. Understand or not? You do have to understand by yourself. Okay, so just see here on LHS side, that is a variable term also and a constant.
constant number or a known number is also there, and here it is the same. The variable term also and a known number is there. Okay, so you have to do only one. That is what. Take the variable term on the one side of the equal to and the known number on the other side of the equal to. Understand or not? And if you are changing the side, that means what? That is the change in the sign of the term. Means, agar main yahan pe 5 bhi hai aur yahan 3 bhi hai, to kya karunga? Dono ko equal ki equal to ke ek taraf le lunga. ठीक है, और इसी तरह -3 और -5 उसको इक्वल टू के एक तरफ ले लूंगा. ठीक है, सो 5t. ओके, अब ये 3t है, अगर यहां से यहां आएगा ये +3t है, तो क्या हो जाएगा? -3t इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? +3t है, तो क्या हो जाएगा? -3t. ओके, अब इसी तरह एक साइड का वेरिएबल टर्म ले ली, अब एक साइड क्या होगा? दैट इज नोन नंबर. जो भी है हमारा -5 और -3. तो देखो -5 का इक्वल टू के इस तरफ पहले से एज इट इज है. अंडरस्टैंड नॉट? ओके, अब यहां जो -3 है, इसकी साइड चेंज करो, मतलब इस तरफ आएगा तो क्या हो जाएगा? +3. सो इट इज प्लस. ओके, सो देयरफॉर नाउ एज आई एक्सप्लेन यू, मैंने पहले ही बताया था कि अगर कोई भी वेरिएबल टर्म के बीच में सबट्रैक्शन करते हो, समेशन करते हो, कुछ भी करते हो, तो वहां आपको इन स्पेशल इन सबट्रैक्शन एंड समेशन, वहां आपको जो कोएफिशिएंट है उसके बीच में एडिशन और सबट्रैक्शन करना है. यहां क्या है? सबट्रैक्शन. सो 5 -3, सो इट विल गिव यू व्हाट? 2t इज इक्वल टू नाउ -5 +3. ओके, सो दिस कांसेप्ट इज क्लियर इन द 7th स्टैंडर्ड. ओके, सो -5 +3. ओके, सो दैट विल गिव यू हाउ मच? Okay, so 2t is equal to -2. Okay, now just see here. यहाँ मुझे x की वैल्यू फाइंड करनी थी, और इस तरह से कि इक्वल टू के एक तरफ सिर्फ अकेला x था, लेकिन यहाँ इक्वल टू के एक तरफ क्या है? सिर्फ t नहीं है, t के साथ क्या है? 2t. So 2 की मुझे साइड चेंज करना पड़ेगी. मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था कि अगर कोई भी नंबर वेरिएबल के साथ मल्टीप्लीकेशन में है, अगर उसकी साइड आप चेंज करते हो, तो वो दूसरी साइड कहाँ चले जाएगा? डिवीजन में चला जाएगा. सो दैट टी इज इक्वल टू -2 अपॉन, ये 2 कहाँ आ गया? ऑन द अदर साइड, बट इन द डिनोमिनेटर, दैट इज इन द डिवीजन. ओके, सो 2 दैट इज द सेम, सो 2 1 2. सो दैट टी इज इक्वल टू माइनस, एंड देयर इट इज 1. सो द वैल्यू ऑफ टी इज इक्वल टू हाउ मच? -1. द वैल्यू ऑफ टी इज इक्वल टू हाउ मच? -1. अंडरस्टैंड और नॉट ऑल ऑफ यू? ओके, नाउ प्रोसीडिंग टू आवर, ओके, थी थर्ड एंड फोर्थ क्वेश्चन एज योर होमवर्क. थर्ड एंड फोर्थ क्वेश्चन एज योर होमवर्क. ओके, यू हैव लिसन हियर, द मेथड टू सॉल्व द थर्ड एंड फोर्थ क्वेश्चन इज सेम एज द सेकंड क्वेश्चन. जिस तरह दूसरा क्वेश्चन हमने सॉल्व किया हुआ है, उसी तरह थर्ड और फोर्थ को आप सॉल्व कर सकते हो. इट विल बी इजियर फॉर यू. ओके, मेथड बिल्कुल सेम ही है. नाउ वी विल प्रोसीड टू आवर, ओके, द फिफ्थ क्वेश्चन इज आल्सो योर होमवर्क, बिकॉज़ द फिफ्थ क्वेश्चन दैट इज आल्सो यू कैन सॉल्व ऑन द बेसिस ऑफ द सेकंड मेथड. दैट मींस व्हाट इज सेकंड क्वेश्चन जिस तरह सॉल्व किया हुआ है, उसी तरह थर्ड फोर्थ फिफ्थ सॉल्व होगा. ओके, सो आई एम प्रोसीडिंग टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज 6th क्वेश्चन. सो द 6th क्वेश्चन इज 8x +4 इज इक्वल टू 3 मल्टीप्लाई बाय x -1 +7. ओके, नाउ लिसन हियर, यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन, ये मेथड से सॉल्व होगा, लेकिन स्टार्टिंग में इसमें कुछ स्टेप है जो आपको क्लियर करना है. That means what? 8x plus 4 is equal to 3 bracket x minus 1 plus 7. Now, एक चीज हमेशा याद रखना, कि 3 और उसके साथ इस तरफ ब्रैकेट होता है. That means what? इन दोनों के बीच में क्या है भाई? मल्टीप्लीकेशन. What is the in between 3 and x minus 1? That is what? That is multiplication. That means what? You have to multiply 3 with first term also and the second term of the bracket. Means आपको 3 को फर्स्ट टर्म से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और सेकंड टर्म से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और फिर बाद में सिंपलीफाई करना पड़ेगा. सो आई एम
going to the next cell, therefore 8x plus 4 ये as it is रहेगा, ठीक है? Now 3 multiplied by x, 3 multiplied by x, so that is equal to how much? 3x, okay? And in the same way 3 multiplied by minus 1, 3 multiplied by minus 1, that will give you what? Minus 3 plus 7. Understand or not? देखो मैंने कुछ नहीं किया हुआ है, सिर्फ इतने पार्ट को ही सिंपलीफाई किया हुआ है. That is all. 3 को x minus 1 से मल्टीप्लाई किया हुआ है. That's it. और कुछ नया नहीं है. ठीक है? आगे सिंपलीफाई करते हैं. अब तो इसी तरह इसी टाइप का आंसर होगा ये. इसको इसी तरह से सॉल्व करना है. So therefore, 8x plus 4 is equal to 3x. Now minus 3 plus 7. Minus 3 plus 7. Just on 7 minus 3 भी लिख सकते हैं. Okay? So that will give you how much? 7 minus 3 and is equal to how much? Plus 4. अब मैंने जैसा आपको बताया था that अगर आप इसको simplify करोगे तो ये same ही second question जैसा हो जाएगा. देखो एक तरफ variable term है, known term है, variable term है, known term है. Okay? So that will be easier for you. So change the side. So therefore क्या हो जाएगा? 3x को इस तरफ ले लेंगे, so 8x minus 3x is equal to, ये plus 4 तो अपनी जगह पर वही रहेगा, equal to दो तरफ. सिर्फ ये वाला फॉर्मूला इसको equal to दो तरफ ले लेंगे तो क्या हो जाएगा भाई? Minus 4 हो जाएगा. Understand or not? Understand or not? Please. So that now 8 minus 3 that is equal to how much? 5x is equal to. Now 4 minus 4 that is equal to how much? 0. That is equal to how much? 0. So therefore, अब जिस तरह मैंने बताया था कि भाई अगर कोई भी नंबर वेरिएबल के साथ रहता है और वो नंबर की अगर हम साइड चेंज करते हैं तो कहाँ चले जाएगा? डिवीजन में चला जाएगा. So here it is the same thing. So x is equal to 0 upon 5. And anything divided 0 means 0 upon कोई भी नंबर. So that will give you the thing that will give you how much? 0. So the value of x is how much? 0. X की value क्या होगी? 0 होगी. Understand or not? Okay. So this is the solution of second question. Now I am proceeding further for next question. Yes. So our next question, that is the seventh question, is 7. Okay. X is equal to 4 upon 5 multiplied by x plus 10. X is equal to 4 multiplied by 4 upon 5 multiplied by x plus 10. Now, isko kis tarah solve karna hai? Okay. Dekho yahan fraction aa raha hai, that is 4 upon. ओके, सो ये भी बहुत ही इजी मेथड है. यू डोंट हैव टू मच वरी अबाउट इट. ओके, देखो कभी भी कोई भी फ्रैक्शन आता है, ठीक है, अगर उसको कोई फ्रैक्शन है इस तरह से, तो वहां क्या करना हमें? एक ऐसे रूल नंबर से मल्टीप्लाई करना है. कौन से रूल नंबर से? जो फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर में है, ताकि हमें कैंसिलेशन इजीली हो सके. ओके, सो फर्स्ट ओके मल्टीप्लाई बोथ साइड बाय. ओके, कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करना है? देखो दोनों तरफ देखो तो ये वाला फ्रैक्शन दैट इज हाउ मच? 4 अपॉन 5. सो वी शुड हैव टू मल्टीप्लाई बोथ साइड बाय द डिनोमिनेटर ऑफ द फ्रैक्शन दैट इज हाउ मच? दैट इज बाय 5. सो दैट विल बी इजीियर फॉर यू टू सिंपलीफाई सच काइंड ऑफ द क्वेश्चन. ओके, सो एज आई एम मल्टीप्लाइंग ऑन बोथ साइड बाय 5, सो 4 मल्टीप्लाई बाय x इज इक्वल टू 5 मल्टीप्लाई बाय 4 अपॉन 5 x प्लस. अंडरस्टैंड नॉट? ओके, सो 5 से LHS में भी मल्टीप्लाई कर दिया, 5 से RHS में भी मल्टीप्लाई कर दिया. ओके, नाउ द नेक्स्ट है 5 यू कैन कैंसिल व्हाट? बिकॉज़ हियर 5 इज इन द न्यूमरेटर. ओके, एंड हियर 5 इज इन द डिनोमिनेटर, एंड बिटवीन बोथ ऑफ देम हियर इज अ मल्टीप्लिकेशन. सो यू कैन इजीली, अगर यहां प्लस या माइनस होगा कैंसिल नहीं कर सकते. किसी माइंड यहां प्लस या माइनस को आप कैंसिल नहीं कर
5 and 5 we will have to cancel in this way. So therefore, now 5 multiplied by x, we can write it as 5x is equals to what we mean here 4x plus 10. Now we have to write 4 multiplied by x plus 10. Same as that of here, 3 multiplied by x minus 1. Now we have to write it as 3 को फर्स्ट टर्म से भी मल्टीप्लाई किया था और 3 को सेकंड टर्म से भी मल्टीप्लाई किया था. ओके तो यहां भी हम सेम ही करेंगे, 4 को फर्स्ट टर्म से भी मल्टीप्लाई करेंगे और 4 को सेकंड टर्म से भी मल्टीप्लाई करेंगे. सो देयरफॉर 5x इज इक्वल टू, नाउ 4 मल्टीप्लाई बाय x, इस तरह 5 मल्टीप्लाई बाय x किया तो कितना आया 5x, तो 4 मल्टीप्लाई बाय x करेंगे तो कितना होगा 4x प्लस y. यह इट इज अ प्लस साइन, तो हम यहां प्लस रखेंगे. 4 अच्छे तरीके से पता चल रहा है. यहां क्या करना है, 4 को दोनों ही टर्म से मल्टीप्लाई करना, मींस x से भी मल्टीप्लाई करना है और 10 से भी मल्टीप्लाई करना है. कीप दिस इन माइंड. ओके सो देयरफॉर नाउ इट इज इजीियर फॉर यू टू सॉल्व सच एन अदर क्वेश्चन, दैट इज 5x = 4x + 40. सिर्फ आपको ट्रांसपोज मींस साइड चेंज करना है. तो 5x 4x के इस तरफ आना तो क्या हो जाएगा, माइनस 4x इज इक्वल टू व्हाट शुड बी ऑन द अदर साइड, ओनली 40. Now 5 minus 4, that is equal to how much? 1. So you can write 1x or 1x bhi likh sakte ho or x bhi likh sakte ho. So therefore, x is equal to how much? 40. X is equal to how much? 40. Understand or not? Okay, so this is the solution of the 7th question. Okay, now I am proceeding further for 8th question. Listen here, if any query related to any of the क्वेश्चन ऑफ एक्सरसाइज 2.3 अगर आपको उसमें कुछ भी क्वेरी रहती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो. ओके आई विल गिव यू आंसर ओके इन द कमेंट सेक्शन. नाउ द एट क्वेश्चन एंड द एट क्वेश्चन इज 2x अपॉन 3 प्लस 1 इज इक्वल टू 7x अपॉन 15 प्लस 3. ओके 2x अपॉन 3 प्लस 1 इज इक्वल टू 7x अपॉन 15 प्लस 3. ओके देखो एक बात हमेशा याद रखना कि यहां अगर जिस तरह फ्रैक्शन के अंदर दिया गया है, ओके जैसे नंबर दिए गए हैं जो 2/3 7 और 15 के अंदर है, तो आपको इसको सॉल्व करने के मेथड सेम एज दैट ऑफ द फ्रैक्शन. फ्रैक्शन जिस तरह सॉल्व करते थे उसी तरह सॉल्व करना है. यूं ये नहीं सोचना है कि भाई यहाँ वेरिएबल आ गया कंफ्यूज, नो कभी कंफ्यूज नहीं होना. इज वेरी इजी, बस आपको इसको समझना है, दैट्स इट. ओके सो फर्स्ट स्टेप क्या करना है मुझे कि भाई देखो यहाँ तो वेरिएबल टर्म नोन टर्म, वेरिएबल टर्म नोन टर्म, तो एक काम करो वेरिएबल टर्म को एक तरफ ले लो, नोन टर्म को एक तरफ ले लो. ठीक है एक तरफ लेना है तो मींस साइड चेंज होगी और साइड चेंज होगी तो क्या होगी इसके साथ साइन, दैट मींस प्लस हो तो माइनस हो जाएगा और माइनस होगा तो प्लस हो जाएगा. सो दैट 2x अपॉन 3 7x अपॉन 15 को इस तरफ लाओ तो क्या हो जाएगा, माइनस 7x अपॉन 15. ओके इज इक्वल टू 3 ऑलरेडी उस तरफ है सो इट विल रिमेन 3, लेकिन प्लस 1 को यहां से उस तरफ ले जा रहा है सो इट विल बी हाउ मच, माइनस. Understand or not? Okay, so proceeding further, so therefore 2x upon 3 minus 7x upon 15 is equal to, now 3 minus 1, that is equal to how much? That is equal to how much? 2. Understand or not? Okay, now very much important, very much important. कि अगर इस टाइप का फ्रैक्शन करता है तो आप इस तरह सबट्रैक्शन मींस डायरेक्ट सबट्रैक्शन नहीं कर सकते. ओके अगर देखो ये चीज आपने ऑलरेडी पढ़ चुके हो कि अगर लाइक फ्रैक्शन है, लाइक फ्रैक्शन का मतलब क्या है, डिनोमिनेटर सेम, अगर लाइक फ्रैक्शन है तो आपको सिर्फ न्यूमरेटर का सबट्रैक्शन करना पड़ेगा, यू डोंट हैव टू मच वरी अबाउट द डिनोमिनेटर. अंडरस्टैंड और नॉट, लेकिन अनलाइक फ्रैक्शन है तो अनलाइक फ्रैक्शन को पहले हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा लाइक फ्रैक्शन में और लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के बाद हमें सबट्रैक्शन करना पड़ेगा. अंडरस्टैंड और नॉट. ओके तो इसी तरह यहां देखो ये 2 अपॉन 3 है और ये 7 अपॉन 15 है. ठीक है अब इसको लाइक में कन्वर्ट करना है. ओके
तो यहाँ देखो 3 के मल्टीपल में 15 आता है, मीन्स हम 3 को 15 में इजिली कन्वर्ट कर सकते हैं, बट हाउ? बाय मल्टीप्लाइंग बाय 5, दैट मींस व्हाट? के देयरफॉर 2 मल्टीप्लाई बाय 5 अपॉन 3 मल्टीप्लाई बाय 5। देखो 5 को ऊपर भी मल्टीप्लाई करना है और 5 को नीचे भी मल्टीप्लाई करना है, दैट मींस व्हाट? मल्टीप्लाई इन न्यूमरेटर एंड मल्टीप्लाई इन न्यूमरेटर। ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें डिनोमिनेटर में क्या चाहिए? 15 चाहिए, क्योंकि हमें डिनोमिनेटर में 15 आ जाता है तो दोनों फ्रैक्शन कौन से फ्रैक्शन हो जाएंगे? लाइक फ्रैक्शन हो जाएंगे, लाइक फ्रैक्शन हो जाएंगे तो हमारे लिए क्या हो जाएगा भाई? सबट्रैक्शन इजी हो जाएगा, अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? ओके, और हियर इट इज x माइनस, ये तो एज इट इज रहेगा 7x अपॉन 15, दैट इज इक्वल टू हाउ मच? दैट इज इक्वल टू हाउ मच? 2। सो देयरफॉर 2 5 आर 10x अपॉन 3 5 आर 15 माइनस 7x अपॉन 15 इज इक्वल टू 2। ठीक है, अब देखो दोनों ही क्या हो गए? लाइक में कन्वर्ट हो गए, मींस दोनों का डिनोमिनेटर क्या हो गया? सेम हो गया। तो हमें क्या करना है? सिर्फ और सिर्फ वी हैव टू डू द सबट्रैक्शन ऑफ द न्यूमरेटर ओनली, हमें सिर्फ न्यूमरेटर का ही सबट्रैक्शन करना है। सो दैट 10x माइनस 7x अपॉन 15 इज इक्वल टू 3। ओके भाई, दोनों का ही न्यूमरेटर 15 है इसलिए कंबाइंड ही 15 है। ओके, सो प्रोसीडिंग फर्दर, और नेक्स्ट है दैट इज द सिंपल सबट्रैक्शन। सो देयरफॉर अब 10 माइनस 7 तो कितना होगा? दैट इज हाउ मच? 3। सो 3x अपॉन 15 इज इक्वल टू 3x अपॉन 15 इज इक्वल टू हाउ मच? 3x अपॉन 15 दैट इज इक्वल टू हाउ मच? 2। ओके, अब आगे सिंपलीफाई करते हैं। ओके, तो हमें क्या चाहिए भाई? एक तरफ अकेला x है, व्हाट? बिकॉज़ वी आर फाइंडिंग द वैल्यू ऑफ द वेरिएबल दैट इज x, x की मुझे वैल्यू फाइंड करनी है, इसलिए मुझे एक साइड अकेला क्या चाहिए? ओनली x। ओके, हम किस तरह सिंपलीफाई कर सकते हैं? सो देयरफॉर अब देखो यहां पर, यहां देखो x के साथ क्या क्या है? न्यूमरेटर में 3 है और डिनोमिनेटर में क्या है? 15 है। अगर दोनों की हम साइड चेंज करते हैं, इक्वल टू के उस तरफ ले जाते हैं, तो डिनोमिनेटर कहां चले जाएगा? न्यूमरेटर में, और न्यूमरेटर कहां आ जाएगा? डिनोमिनेटर में। जस्ट सी क्या होगा, x इज इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई बाय ये 15 ऊपर चला जाएगा और 3 नीचे आ जाएगा, अंडरस्टैंड नॉट? क्यों? कि भाई 3 अपॉन 15 का उसकी साइड चेंज करेंगे तो कितना हो जाएगा? 15 अपॉन 3 हो जाएगा, दैट मींस व्हाट? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हो जाएगा। ओके, सो नाउ हाउ कैन सॉल्व इट? सो 3 के टेबल में 15 कब आता है? सो 3 5 आ 15, 3 के टेबल में 15 कब आता है? 3 5 आ 15। सो दैट x इज इक्वल टू व्हाट्स यू मीन? सो 2 मल्टीप्लाई बाय हियर इट इज हाउ मच? 5। Therefore, x is equal to how much? 2 5s are 10. So, the value of the variable x of the question A is how much? That is equal to how much? 10. Understand or not? Okay, कुछ भी query है, कुछ नहीं पता चल रहा है, आप comment कर सकते हो। कुछ step आपको ऐसा लगता है नहीं पता चल रहा है, comment in the comment section. Now proceeding further to our 9th question. Okay. So our ninth question. The ninth question is 2y plus 5 upon 3 is equal to 26 upon 3 minus 1. It's very easy. Okay, बहुत ही easy है. देखो यहाँ पर क्यों, कि यहाँ तो क्या था कि जो कि हमारा फ्रैक्शनल पार्ट जो था उसमें यहाँ 3 का और यहाँ 15 था, मींस डिनोमिनेटर अलग अलग थे, मींस अनलाइक फ्रैक्शन थे। अब यहाँ तो ऑलरेडी लाइक है, इट विल बी इजीियर फॉर यू। सो फर्स्ट टाइम हमें करना क्या है कि वेरिएबल टर्म को इक्वल टू के एक तरफ लाओ और
note W equal to A U C. So that is the power 2y. अब देखो minus y R H S side, उसको मैं L H S side लूँगा, तो minus y का इस तरफ आया जाएगा, तो क्या हो जाएगा? Plus y is equal to 26 upon 3. 26 upon 3 already equal to उस तरफ है, इसलिए y इसी इस तरह है. लेकिन 5 upon 3 equal to किस तरफ है? That is L H S side. उसकी side check करूँगा तो कितना हो जाएगा? ये plus 5 upon 3 है, तो कितना हो जाएगा? Minus 5 upon. Understand now? Okay. Now 2y plus y. अब ये y का मतलब क्या है? 1y का लिख सकते हो. Y that is the unit is equal to how much? 1y. 1y लिख सकते हो. 1y तो y लिख सकते हो. Okay, depends on. So 2y plus 1y. That is 2 plus 1 is how much? That is equal to 3y. Is equal to. Now here just see both of the fraction. Both of the fraction are which one? That is the like fraction. Means common का denominator क्या है? Same है. हमें सिर्फ क्या करना है? सब्ट्रैक्शन करना है. इसके बीच दोनों न्यूमरेटर के बीच दैट इज 26 माइनस 5. ओके, सो 3y इज इक्वल टू 26 माइनस 5 अपॉन 3. सो दैट 3y एज इट इज नॉट 26 माइनस 5 इज इक्वल टू हाउ मच? 21 डिवाइड बाय और अपॉन 3. ओके, नाउ जस्ट सी 3 के टेबल में 21 आता है, ऑब्वियसली हाउ मच? 3 7 जा 20, 3 7 जा 22. सो देयरफॉर 3y इज इक्वल टू व्हाट सिमिलर ओनली 7. ओके, नाउ मैंने पहले बताया था सिर्फ मुझे क्या क्या चाहिए, ओनली y. अगर उसके साथ 3 है और 3 की साइड चेंज करता हूं, देखो यहां y और 3 के बीच में मल्टीप्लिकेशन है. अगर मल्टीप्लिकेशन और साइड चेंज करते हो तो आप जो नंबर है वो कहां चले जाएगा? अंदर डिनोमिनेटर. सो देयरफॉर y इज इक्वल टू 7 अपॉन 3. सो दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ द 9th क्वेश्चन. ओके, एंड टेक द 10th क्वेश्चन एज योर होमवर्क. ओके, अंडरस्टैंड? ओके, सो थैंक यू ऑल ऑफ यू. ओके, एंड व्हाटएवर मे बी द क्वेरी रिलेटेड टू द एक्सरसाइज 2.3, यू मस्ट comment in the comment section. Understand? Okay. Thank you very much. Thank you very much and have a good day. Okay. So 3y is equal to 26 minus 5 upon 3. So therefore 3y as it is, not 26 minus 5, that is equal to how much? 21 divided by 3 or upon 3. Okay. Now just see 3 ke table mein 21 aata hai. Obviously how much? 3 7 is 20. 3 7 is 24. So therefore 3y is equal to what similar only 7. Okay. Now मैंने पहले बताया था सिर्फ मुझे क्या क्या चाहिए, only y. अगर उसके साथ 3 है और 3 की साइड चेंज करता हूं, देखो यहां y और 3 के बीच में मल्टीप्लिकेशन है. अगर मल्टीप्लिकेशन और साइड चेंज करते हो तो आप जो नंबर है वो कहां चले जाएगा? अंदर डिनोमिनेटर. सो therefore y is equal to 7 upon 3. So this is the solution of the 9th question. Okay, and take the 10th question as your homework. Okay, understand? Okay, so thank you all of you. Okay, and whatever may be the query related to the exercise 2.3, you must comment in the comment section. Understand? Okay, thank you very much. Thank you very much and have a good day.